साला धुआं चिमनी नियर फेंकता। बहुत तेल पीता होगा का उस्ताद? तेल बहुत पीता होगा। लंबा चौड़ा है भी, देख रहे हैं कितना लंबा चौड़ा है, यहाँ से लेके और यहाँ तक। हरियर का है ना, अगर वो फूट जाई 8 मीटर फूट जाई नीचे। कौन हरियर का? हरियर का जब वहाँ से लेके नीचे 8 मीटर तक। अब कितना बच रहा है? 1 आध फुट बचल है। वाली प्रकार का पानी के कम हो जाएगा।